الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم والمعزز قابل الإكرام سبحانه، آج محرم کی تیسری تاریخ ہے، تقریباً 6-7 دن کے بعد ایک دن آنے والا ہے جسے ہم یوم عاشورہ کے نام سے یاد کرتے ہیں. محرم کا مہینہ یہ اسلامی سال کا ابتدائی مہینہ ہے. عمری اعتبار سے جو سال شروع ہوتا ہے اس کا پہلا مہینہ ہے. ہم پہلے اس بات کو سمجھ لیں گے کہ چاہے عمری سال ہو، عمری کیلنڈر ہو یا شمسی کیلنڈر ہو، عیسوی کیلنڈر ہو یا ہجری کیلنڈر ہو، ہم اسے یہ اس نظریے سے نہیں دیکھیں کہ یہ مسلمانوں کا کیلنڈر ہے اور یہ کرسچن اور عیسائی اور انگریز کا کیلنڈر ہے. نہیں، شمسی ہو تو شمس یعنی سورج، یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا بنایا ہوا ہے، اور قمری ہو یعنی چاند، یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے مخلوق ہے. دو کیلنڈر چلتے ہیں، ایک چاند کے اعتبار سے کیلنڈر چلتا ہے جس کو ہم مسلمان فالو کرتے ہیں، اور ایک سورج کے اعتبار سے کیلنڈر چلتا ہے جس کو دنیا والے فالو کرتے ہیں، اور اس میں ہم بھی شامل ہیں. دنیا کے معاملات ہم اسی حساب سے فالو کرتے ہیں. جہاں تک عبادات کا مسئلہ ہے تو ہم اس کو قمری اعتبار سے فالو کرتے ہیں، ہجری اعتبار سے فالو کرتے ہیں. اس کے اندر ایک حکمت یہ ہے، میں وہاں تاریخ جمیل صاحب کو بیان سن رہا تھا، انہوں نے اس کی حکمت بیان فرمائی، کیونکہ وہ تو پوری دنیا کے سفر کرتے رہتے ہیں، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ عیسوی سال، عیسوی کیلنڈر اور ہجری کیلنڈر، شمسی کیلنڈر اور قمری کیلنڈر، اس کے اندر فرمایا ایک حکمت ہے، مصلحت ہے، اور وہ دنیا کے سفر کرتے رہتے ہیں. فرمانے لگے کہ ایک مرتبہ مجھے کسی ایسے ملک میں جانا ہوا کہ وہاں پر دو مہینے تک سورج نہیں نکلتا ہے، اور جب دو مہینہ سورج نکلتا ہے تو دو مہینہ جاتا ہی نہیں ہے. اب وہاں پہ ایسے ممالک کے اندر اور ایسے ملکوں کے اندر، ایسے علاقوں کے اندر یہ جو شمسی اور عیسوی جو کیلنڈر ہے وہ فلاپ ہو جاتا ہے، اس کا کام ختم ہو جاتا ہے. اور جہاں تک چاند کا مسئلہ ہے، قمری کیلنڈر کا مسئلہ ہے، اسلامی کیلنڈر کا مسئلہ ہے کہ ان علاقوں کے اندر بھی روزانہ چاند نکلتا ہے، ڈوبتا ہے، غروب ہوتا ہے. چاند نکلتا ہے تو رات ہونے کا پتہ چلتا ہے، اور چاند جب غروب ہو جاتا ہے تو دن ہونے کا پتہ چلتا ہے. تو چاند آنے کا اور چاند کے جانے کا ٹائمنگ فکس ہے کسی بھی علاقے کے اندر،
اور میرے محترم دوستوں, اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو شریعت دے کر بھیجا تھا, اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جو رسالت اور نبوت دے کر بھیجا تھا مخصوص عرب ممالک کے لیے یا ایشیا کے لیے, یوروپ کے لیے, پورے عالم کے لیے, وہاں ارسلناک رحمتا للعالمین, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے شمسی اور قمری کیلنڈرز میں سے وہ نظام دیا جو دنیا کے کونے کونے تک چلے, کہیں جگہ فلوپ نہ ہو, جس کا کہیں جگہ کام ختم نہ ہو جائے. اس وجہ سے ہم جو فالو کرتے ہیں قمری کیلنڈر, اسلامک کیلنڈر, اس کی وجہ سے اس کی یہ اہمیت ہے کہ دنیا کے کسی بھی کونے میں جائیں گے وہاں چاند اپنے ٹائم پہ آئے گا, اپنے ٹائم پہ جائے گا, اپنے کام اپنے ٹائم پہ شروع ہوگا اور اپنے ٹائم پہ اس کا غروب ہوگا. جہاں تک سورج کا مسئلہ, اور بھی فیزی وغیرہ ایسے ممالک ہیں کہ جہاں کئی کئی دن تک, دن تو دن اور رات تو رات. تو میرے محترم دوست, ایک تو اس کی یہ حکمت ہے, اس کی وجہ سے ہم اس کو فالو کرتے ہیں, اس کو تفشیش نہ کریں کہ یہ غیرو کا کیلنڈر ہے, ہمیں اس کو فالو نہیں کرنا ہے, اور اسلامی سال ہو تو یہ ہمارا سال ہے. نہیں میرے محترم دوستوں, چاہے چاند ہو یا سورج ہو, دونوں اللہ کی مخلوق ہیں, اور دونوں کی جو گردش ہے, دونوں کا آنا اور جانا ہے, وہ اللہ کے حکم کے اعتبار سے ہے. ایک تو یہ, دوسری بات, جہاں تک ماہ محرم کا مسئلہ ہے, یہ قابل قدر مہینہ ہے, قابل برکت مہینہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کی آیت کریمہ آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی, انما عدت الشهور عند الله 12 شهرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها اربعۃ حرم. اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ مہینوں کا تذکرہ فرمایا ہے. من جملہ ان مہینوں کے یہ محرم کا مہینہ بھی اس میں شامل ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے صاف صاف وضاحت کے ساتھ فرما دیا کہ یہ تمام کے تمام مہینے قابل قدر مہینے ہیں, قابل احترام مہینے ہیں. ہوتا یہ تھا کہ ہمیشہ کہنی نبوت کے جو سلسلہ چلا آ رہا ہے, تبھی سے انبیاء سابقین کے زمانے سے یہ تو فکس تھا کہ ہر سال چار مہینے قابل احترام ہوا کرتے تھے, قابل حرمت ہوا کرتے تھے, کہ ان چار مہینوں کے اندر لوگ قتل و قتال اور جنگ وغیرہ سے اپنے آپ کو باز رکھتے تھے. لیکن جب اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی, اس سے پہلے پہلے تو پائے مکہ بھی اپنے آپ کو یہ سمجھتے تھے کہ ہم ابراہیم علیہ السلام والسلام کی ملت میں سے ہیں, ان کے اولاد میں سے ہیں, تو وہ بھی دینی ابراہیم کو فالو کرتے تھے, اور اس کی وجہ سے وہ بھی چار مہینوں کا احترام کرتے تھے. لیکن کرتے یہ تھے کہ جب دیکھتے کہ ہماری جنگ کا ماحول ہے, جنگ کا موسم ہے, اور بس جنگ کرتے کرتے دشمن کے اوپر خطرہ خیال ہونے کے قریب قریب ہیں, تو اس وقت ان مہینوں کو آگے پیچھے کر دیتے تھے کہ حرمت والے مہینے آگے چلے گئے یا حرمت والے مہینے دو مہینے کے بعد آئیں گے, ٹائم کے حساب سے اپنے حساب سیٹ کر لیتے تھے, اپنے حساب سے سیٹ کر لیتے تھے. تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی محمد علی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا, تو پھر اسے تخصیص کر دی, اس کو مخصوص کر دیا, اس کو فکس کر دیا کہ آپ کے کرنے سے کچھ نہیں ہوگا. دین اہل عرب کا نہیں ہے, دین اہل کفار کا نہیں ہے, دین تو اللہ کا ہے. تو اللہ تبارک والا تخصیص کر دی کہ ذی الحج, ذی الحج اور محرم اور رجب, یہ جو چار مہینے ہیں یہ حرمت والے مہینے ہیں, ان مہینوں کے اندر قتل و قتال کرنا اور آپس میں جنگ وغیرہ کرنا ناجائز ہے, حرام ہے. یہ تو ایک بات ہوئی فکس. اس کے بعد میرے محترم دوستوں, دوسری چیز جو محرم کے بارے میں آتی ہے کہ محرم کے مہینے کے اندر یوم عاشورہ کا جو دن ہے یہ بڑا اہم ترین دن ہے. ہم مسلمانوں کے اوپر رمضان مبارک کے روزے بعد میں فرض کیے گئے, شروع میں صرف ایک ہی دن کا روزہ فرض تھا, یوم عاشورہ کا روزہ فرض تھا. جب یوم عاشورہ کا روزہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ نے پورے مہینے کے روزے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون کی تحت پورے رمضان مبارک کے روزے فرض کیے, اس کے بعد یوم عاشورہ کے روزے کی فرضیت ختم ہوئی, اس کے روزے کی فرضیت ختم ہوئی. اب رمضان مبارک کے روزے 30 دن یا 29 دن رکھنا مسلمانوں پہ فرض ہو گئے, یوم عاشورہ کے روزے کی فرضیت ختم ہوئی. لیکن پھر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھا کہ یہود روزہ رکھتے ہیں, پوچھا وہ اسلام کو ہم فالو کرتے ہیں کہ یہود روزہ کیوں رکھتے ہیں. معلوم پڑا کہ یہود روزہ رکھتے ہیں اس بات کی خوشی میں کہ موسیٰ علیہ السلام کا اور فرعون کا جو مقابلہ ہوا تھا, موسیٰ علیہ السلام آگے آگے تھے, فرعون
उनका पीछा कर रहा था, मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया कि ऐ मूसा आगे जो समंदर है अब पीछे तुम्हारे लश्कर है फिरौन का, अब तुम्हें समंदर पार करना है, तुम्हारे हाथ में जो आशा है उसको समंदर के ऊपर जब मारो 12 मस्त बनेंगे और अपनी पूरी फौज को अपने पूरे इस्लामी भाई को लेकर वहां से समंदर पार कर लो। खैर अल्लाह के हुक्म से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने समंदर के ऊपर अपना आशा मारा जिसकी वजह से उसमें रास्ते बन गए और मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को लेकर समंदर पार हो गए। उसके बाद पीछे पीछे फिरौन और उसके फौजी जो थे वो भी मूसा अलैहिस्सलाम का पीछा करते हुए समंदर कमोर करने लगे। उस बीच में अल्लाह तआला का हुक्म आया और समंदर जैसा पहले था वैसा हो गया, उसके सारे रास्ते खत्म हुए, फिरौन और उसके बड़े सारे फौजी उसके अंदर डूब के हराम हुए। ये वाकया जो पेश आया था 10वीं मुहर्रम हराम को पेश आया था, जिसकी वजह से यहूदी उस दिन खुशी के तौर पर रोजा रखा करते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तारीख मालूम हुई तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन यहूदियों की बनिस्बत मूसा अलैहिस्सलाम से हमारा ज्यादा करीबी ताल्लुक है, इन यहूदियों के बनिस्बत मूसा अलैहिस्सलाम से हमारा ज्यादा करीबी ताल्लुक है, तो अगर वो रोजा रखते हैं तो हम ज्यादा हकदार हैं इस बात के कि हम भी रोजा रखें, जिसकी वजह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम रोजा रखा करते थे और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उस दिन रोजा रखने को पसंद फरमाया। उसके बाद और भी बहुत सारी रिवायत है कि यूनुस अलैहिस्सलाम जो बच्चे के पेट में रहे थे तो 10वीं मुहर्रम को अल्लाह तबारक व तआला ने कुदरत से उन बच्चे के पेट से उनको निकाला। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जो आग में डाला गया था तो आज हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जो गुलजार बन गई 10वीं मुहर्रम हराम को बनी थी। सलाम ने जो पैदा किया गया योम आशुरा के दिन, सलाम को जन्नत से आसमान को जो भेजा गया योम आशुरा के दिन, कयामत कायम होगी योम आशुरा के दिन, ऐसी नूह अलैहिस्सलाम की जो कश्ती पहाड़ी पे रुकी योम आशुरा के दिन, तो उलमा किराम फरमाते हैं इसकी कोई सही और मजबूत रिवायत मौजूद नहीं है, उसकी कोई सही और मजबूत रिवायत मौजूद नहीं है। हाँ एक रिवायत मिलती है जो आप हजरात के सामने अभी बयान की, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का जो वाकया है वो इस दिन मौकों में आया था जिसकी वजह से यहूद रोजा रखते थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने भी इस दिन रोजा रखने को पसंद फरमाया, लेकिन साथ साथ देखो क्या रखते थे, रोजा रखते थे यहूद रोजा रखते थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उनकी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की मोहब्बत की वजह से उस दिन रोजा रखने को पसंद फरमाया, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने देखा कि यहूद भी रोजा रखते हैं यौम आशुरा के दिन, हम भी रोजा रखते हैं यौम आशुरा के दिन, तो ये तो यहूदियों के साथ मुशाबहत है, मतलब जो काम यहूद करते हैं हम भी वही काम कर रहे हैं। मेरे मोहतरम दोस्त कौन सा काम था, खाने पीने का, रहन सहन का, उनके तर्ज माश इख्तियार करने का, वैसा काम नहीं था बल्कि एक नेक काम था अल्लाह तबारक व तआला की इबादत वाला काम था। लेकिन फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया खालिदुल मुशरिकीन, इन यहूद की मुखालफत करो, और फरमाया अगले साल इंशाअल्लाह मैं 10वीं के साथ में 9वां रोजा या फिर 10वीं के साथ में 11 रोजा मिलाऊंगा और यहूद की मुखालफत किस तरह करेंगे कि यहूद सिर्फ एक दिन रोजा रखते हैं हम 2 दिन रोजा रखेंगे। लेकिन अगले साल आने से पहले पहले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इस दुनिया से पर्दा फरमा गया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया, जिसकी वजह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम 2 रोजे नहीं रख पाए, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने एक साल पहले वजान के सामने जाहिर कर दिया था, अपना इरादा जाहिर कर दिया था, जिसकी वजह से सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमाईन ने और हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला ने साफ साफ उसके बाद से पाबंदी के साथ में 10वीं के साथ में 9वां या 10वीं के साथ में 11 रोजा का एहतमाम फरमाया, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस रोजे की इतनी बड़ी अहमियत उसका इतना बड़ा सवाब फरमाया कि मुझे अल्लाह के दर से उम्मीद है कि जो बंदा यौम आशुरा के दिन रोजा रखेगा मुझे अल्लाह के दर से उम्मीद है कि उसके एक साल पिछले गुना माफ हो जाएंगे, उसके एक साल पिछले गुना माफ हो जाएंगे एक रोजा रखने की बरकत की वजह से। और मैं बार बार कहता हूं कि गुनाह माफ होने से कौन से गुनाह, गुनाह सगीरा माफ होंगे। गुनाह दो किस्म के होते हैं, एक तो गुनाह कबीरा और एक गुनाह सगीरा। गुनाह कबीरा में गुनाह सगीरा के बारे में बता रहा हूं, गुनाह सगीरा वो गुनाह जिसके बारे में हमें एहसास तक नहीं होता है और हमसे सरजर हो जाते हैं, जिसके बारे में हमें
एहसास तक नहीं होता है और हमसे सरजल हो जाते हैं। भूल चूक में जो गुनाह हो जाते हैं, जिनको हम गुनाह नहीं समझते हैं, ये गुनाह है सवेरा है, ये गुनाह है सवेरा है। तो ऐसे जो गुनाह है अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमत से माफ फरमा देते हैं। जहां तक गुनाह है कबीरा का ताल्लुक है, तो गुनाह है कबीरा के अंदर दो किस्म के गुनाह है। एक तो ऐसे गुनाह जो अल्लाह तबारक व तआला की जात से जिनका ताल्लुक है, जिनको हम हुकूकुल्लाह कहते हैं, नमाज का छोड़ना, हज फर्ज हो चुका है उसके बावजूद हज न करना, जकात फर्ज है उसके बावजूद जकात साहिब हिस्सा साहिब हक तक न पहुंचाना, ऐसे बहुत सारे गुनाह हैं। आंखों से नामहरम को देखना, अगरचे हम नामहरम को देखते हैं तो सामने वाले तकलीफ नहीं होती, लेकिन फिर भी हमने अल्लाह तबारक बताया कि हुक्म को तोड़ा। कान से गलत चीज का सुनना, ऐसे बहुत सारे गुनाह हैं। जबान से किसी, दिमाग से किसी गलत चीज का सोचना, ये जो गुनाह है कबीरा है, जिनका ताल्लुक अल्लाह तबारक व तआला की दात से। और दूसरा गुनाह कबीरा में से कुछ गुनाह ऐसे हैं जिनका ताल्लुक अल्लाह के बंदों से है, हुकूकुल इबाद से है। तो मेरे मोहतरम दोस्तों, गुनाह कबीरा के अंदर भी दो किस्म के गुनाह है, एक का ताल्लुक हुकूकुल्लाह से है, एक का ताल्लुक हुकूकुल इबाद से है। तो हुकूकुल्लाह से जिनका ताल्लुक है, वो गुनाह को अल्लाह तबारक व तआला से तौबा इससे वफा करने से, माफी तलाफी करने से, अल्लाह तबारक व तआला को राजी करने से वो गुनाह माफ हो जाएंगे। जहां तक हुकूकुल इबाद का ताल्लुक है, वो हुकूक जो हमने बंदों की छीने हैं, किसी को गाली गलौज कर दिया, किसी के ऊपर गलत इल्जाम लगा दिया, किसी के पैसे हमने ऐंठ दिए, धोखा किया, चीटिंग किया, किसी को परेशान किया, ये सारे के सारे गुनाह हम इसको गुनाह सगीरा हरगिज ना समझिए कि जाते जाते किसी को गाली गलौज कर दिया, ना हर किसी को गुस्सा कर दिया, कोई ब्लेम लगा दिया, इल्जाम लगा दिया, हम क्या समझते हैं कि बस छोटा सा हो गया हमसे? नहीं मेरे मोहतरम दोस्तों, ये गुनाह कबीरा में शामिल है। और गुनाह कबीरा भी वो गुनाह है ये जिनको हम छोटा समझते हैं, गुनाह कबीरा भी ये वो गुनाह है जो अल्लाह तबारक व तआला से भी माफी साफी तौबा करने से, इससे वफार पढ़ने से, सरल तौबा पढ़ने से भी माफ नहीं होंगे, जब तक के साहिब हक, जिसका हक हमने छीना है, जिसको हमने तकलीफ पहुंचाई है, जो हमसे भीड़ हुआ है, जिससे हमको तकलीफ, हमारी दर से जिसको तकलीफ पहुंची है, जब तक हम उसे माफी नहीं मांगेंगे और सामने वाला बंदा जब तक हमें माफ नहीं करेगा, या जो चीज हमने उससे छीनी है वो चीज हम उसको नहीं लौटाएंगे, तब तक ये गुनाह माफ नहीं होंगे। पता चला गुनाह तीन किस्म के, एक तो गुनाह सवेरा जो जाने अनजाने में हो जाते हैं, वो इसी से पहले तो उसे माफ हो जाते हैं। दूसरे गुनाह कबीरा जिनका ताल्लुक अल्लाह की दात से है, वो तौबा इसके तौबा करने से, तौबा पढ़ने से, अल्लाह तबारक व तआला के सामने गिड़गिड़ाने से माफ हो जाते हैं। और तीसरा गुनाह कबीरा में से वो गुनाह जिनका ताल्लुक अल्लाह के बंदों से है, वो तौबा करने से माफ नहीं होंगे, इसके तौबा करने से माफ नहीं होंगे, तौबा पढ़ने से माफ नहीं होंगे, जब तक के जिस बंदे को आपने और हमने तकलीफ पहुंचाई है, जिस बंदे का हक हमने छीना है, जब तक वो बंदा हमें माफ न करे, तब तक वो गुनाह माफ नहीं होंगे। आपने एक सहाबी का वाकया सुना होगा, एक सहाबी थे, उनकी अम्मी उनसे बहुत नाराज थी, वालिदा नाराज थी, करीब मौत थे, मौत का वक्त करीब था, जान निकल नहीं रही। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जैसी अजीम शख्सियत मौजूद, जिनका मकाम अल्लाह तबारक व तआला के पास सबसे ऊंचा, वक्त के सबसे बड़े अल्लाह वाले, वक्त के सबसे बड़े अल्लाह वाले, जब से दुनिया बनी तब से लेकर कयामत तक के लिए सबसे बड़े अल्लाह वाले मौजूद हैं, उनकी जान नहीं निकल रही है, परेशान है। पूछा क्या बात है, इतने क्यों तड़प रहे हैं? मालूम हुआ कि उनकी अम्मी इनसे नाराज है, अम्मी के कुछ हुकूक इनसे जाये हुए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया उनकी अम्मी को बुलाया जाए, उनकी अम्मी को बुलाया गया, फरमाया आप अपने बेटे से नाराज हैं? कहने लगी जी। कहने लगी माफ कर दीजिए। अल्लाह के रसूल ने फरमाया इसके इसे माफ कर लीजिए, बोले माफ नहीं करूंगी। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फरमाया आप एक काम करो, कहीं से लकड़ी जाके इकट्ठा करो और लकड़ी को जलाओ और फिर उसके अंदर इन सहाबी को डाल देते हैं, उनको जला देते हैं, तो आखिर माँ माफ होती है। भाई अल्लाह के रसूल आप ऐसा कैसे कर सकते हैं, मेरे नजरों के सामने मेरे बेटे को कैसे जला सकते हैं? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाया जिसका मफहूम ये है कि अगर तू इसे माँ अभी माफ नहीं करेगी तो ये जहन्नम के अंदर हमेशा हमेशा जलता रहेगा, और उस जहन्नम की आग जो है इससे भी 70 गुना ज्यादा खतरनाक है। तो फिर उस माँ ने अपने बेटे को माफ कर दिया, जैसे माफ किया बस उसकी रूह परवाज कर गई उस आदमी की। तो मालूम क्या हुआ,
साहिब हक का माफ करना जरूरी है। नबी की दुआ भी यहां काम नहीं कर रही थी, नबी की दुआ भी यहां काम नहीं कर रही थी, क्योंकि ताल्लुक किसका था? बंदे का ताल्लुक बंदे के साथ था। बंदे का ताल्लुक तो मेरे मोहतरम दोस्तों अल्लाह तबारक व तआला की दी हुई जिंदगी है। कितने पल हमें जीना है, कितने पल हम मरेंगे को भरोसा नहीं है। जब तक कि अल्लाह तबारक व तआला ने जिंदगी दी है हमारे हिसाब से, एक हमें कोशिश ही करनी चाहिए कि हमारे हिसाब से किसी को तकलीफ न पहुंचे, हमारे हिसाब से किसी का हक छीना न जाए। दुनिया में काम बहुत सारे हैं, अगर हम अच्छे काम कर सकते हैं तो बहुत खुशी की बात है, अगर नहीं कर सकते हैं तो खामोशी से अपना घर संभाल लें और सिर्फ नमाज की पाबंदी करें और अल्लाह अल्लाह करते रहें। लेकिन हमारी जात से किसी को तकलीफ दो, क्योंकि एक बार हमने तकलीफ पहुंचा दी, एक बार हमने लोगों को हट करना शुरू कर दिया, दोबारा फिर उनको ढूंढ ढूंढ कर उसे माफी मांगना और अपने गुनाहों को माफ करना बहुत भारी पड़ जाता है। और फिर जब आखिरत में आपने होगी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुनी होगी, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि मेरे उम्मत का मुखलिस तरीन शख्स कौन है, तो सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने अर्ज किया कि फूला फूला फूला, बहुत से लोगों की मिसालें दी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया मेरे उम्मत का मुखलिस तरीन शख्स वो होगा जो तहज्जुद गुजार, इबादत गुजार, सौम और सलात का पाबंद, हज बहुत सारे किए हुए, ज़कात दिल खोल कर दी हुई, मतलब के अलबर्स ढेर सारी नेकियां लेकर कल क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला के बारगाह में हाजिर होगा। लेकिन दूसरी तरफ उसने अपनी जात से बहुत से लोगों को तकलीफ पहुंचाई होगी, जिसकी वजह से सारे बच्चों को जो है वो भी लाइन लगा खड़े होंगे। अल्लाह तबारक व तआला जब इंसाफ करने जाएंगे तो अल्लाह तबारक व तआला इसकी नेकियां उठा उठाकर इन सारे बच्चों को देते जाएंगे देते जाएंगे देते जाएंगे, उसकी सारी नेकियां खत्म हो जाएंगी। लेकिन फिर भी वो लोग बाकी रह जाएंगे जिनके हक इसके छीने हैं, वो लोग तकाजा करेंगे बारी तारा इनको तो इंसाफ मिल गया, हम पाते हैं हमारा क्या होगा। अब अल्लाह तारा क्या करेंगे कि इनके जो गुनाह है वो इसके ऊपर डाल दिए जाएंगे, किसके ऊपर? हाजी के ऊपर, नमाजी के ऊपर, कुरान करीम की तिलावत के ऊपर, सदका खैरात करने के ऊपर, अल्लाह तबारक व तआला के इबादत गुजार बंदे के ऊपर, और सब मामला रफा दफा हो जाएगा। ये लोग भी खुश होकर चले जाएंगे, ये हाजी नमाजी जो दुनिया से बहुत सारी नेकियां लेकर आया था गुनाहों का अंबार लेकर, उसको जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये भी उम्मत का मुख्तसरीन शख्स है, क्या लेकर आया था और क्या लेकर जा रहा। तो मेरे मोहतरम दोस्तों अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी और आपकी आंखें खोलने के लिए ऐसी मिसालें बयान फरमा दी, तो हम हरगिज हरगिज अपने राज से तकलीफ तक पहुंचा रहे। दुनिया के अंदर अल्लाह तबारक ने मौका दिया है, कब तक का मौका दिया है हमें मालूम नहीं है, कितने पल हम जिएंगे, न जवानी पर इतरावे, न अपने माल के ऊपर इतरावे, न अपनी सेहत के ऊपर इतरावे, हरगिज किसी भी चीज के ऊपर भरोसा न करें। ये चीज हर चीज फानी है और दुनिया की हर चीज हमें अचानक धोखा देकर जाने वाली है। तो मेरे मोहतरम दोस्तों अल्लाह तबारक ने हमें जो भी मौका दिया है उस मौके को गनीमत समझते हुए आखिरत के जखीरे को जमा करने की कोशिश करें। उसके साथ साथ अब ये यौम आशूरा के दिन के बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि अगर चाहिए इबादत है लेकिन हम इबादत के अंदर भी यहूद की मुशावत इख्तियार नहीं करेंगे। और आज हमारे ये हाल है कि हम इबादत तो बहुत दूर की बात अंग्रेज के तौर तरीके और यहूद के तौर तरीके पर खुशी अपनाते हैं, उनके रहन सहन, उनका जैसे मैं दिखूं, उनके जैसे हम खाना खाते हैं, उनके जैसे तरीके अपनाते हैं। मेरे मोहतरम दोस्तों उलमाए किराम फरमाते हैं कि जो बंदा जानबूझकर यहूद की नकली करता है, अपने आप को अंग्रेज दिखूं इसके लिए उनकी नकल करता है, एक तो है ऐसे करता है, चलो यार मुझे अच्छा लगता है इसलिए मैं ऐसा कपड़ा पहनता हूँ, पेंट शर्ट पहन लेता हूँ, या ऐसी कैप पहन लेता हूँ, या ऐसी उनके तर्ज जिंदगी इस वजह से अपनाता है कि उनके जैसा भी दिखो बस मुझे अच्छा लगता है इसके लिए, तो ये मकरूह है, ये मकरूह है, ऐसा नहीं करना चाहिए। लेकिन जो बंदा उनके जैसा दिखने के लिए उनका तर्ज जिंदगी अपनाता है, उनका तर्ज हयात अपनाता है, उनके तौर तरीके अपनाता है, तो ये सरासर हराम है, सरासर हराम है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी साफ साफ मुखालफत फरमाई। अच्छा दूसरी बात, हम तर्ज जिंदगी किसके किसके अपना रहे हैं, किसके अपना रहे हैं? जो लोग हमारे कोई भी प्यासे हैं, आप पूरे आरब में उठाकर नजर उठा रहे हो कि यहूद हो, अंग्रेज हो, यूरोप हो, हर जहां कहीं भी देखो मुसलमानों का हमदर्द कोई नहीं है, जहां कहीं भी देखो मौका मिलता है, चाहे फलस्तीन में हो या मिस्र में हो, जहां कहीं मौका मिलता है कि मुसलमानों के ऊपर हमला करना है, मुसलमानों को मारना है, हमारे बिरादरी वगैरह ही नहीं बल्कि पूरे आलम इस्लाम में, पूरे आलम में
जहां कहीं मौका मिलता है कि मुसलमानों को खत्म करना है तो वो टूट पड़ते हैं, चाहे फिर अमेरिका ही क्यों ना हो, रूस ही क्यों ना हो। अभी आजकल शाम वगैरह में हमले कर रहा है, वो दोनों मिलकर कर रहे हैं, चाहे रूस भी कर रहा है, वो भी मुसलमानों की हमदर्द ही कहीं जगह रहे गई। तो मेरे मोहतरम दोस्त, मुसलमानों का कोई खैर खां नहीं है, हर एक का टारगेट ये है मुसलमानों को खत्म किया जाए, चाहे किसी किसी बहाने से हो। तो मेरे मोहतरम दोस्तों, हम उस शख्स के मुशावर इख्तियार करें और हम उस शख्स के जैसा बनने की कोशिश करें जिसको वाकई मुसलमानों से हमदर्दी हो। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन तशब्बह बिकौम मिन कौमिहि मुमिन, जो बंदा जिस कौम की मुशावर इख्तियार करेगा कल कयामत के दिन वो उसी कौम में से उठाया जाएगा। मन तशब्बह बिकौम मिन कौमिहि मुमिन, जो बंदा जिस कौम की मुशावर इख्तियार करेगा कल कयामत के दिन उसी कौम में से उठाया जाएगा। आज हमारा फेस देखो, हमारा चेहरा देखो, हमारा रहन सहन देखो, मेरे मोहतरम दोस्तों, क्या हमारे चेहरे पर डाली अच्छी नहीं लगती है? क्या बारिश चेहरा खूबसूरत नहीं था? मेरे मोहतरम बात की पसंद, अगर डाली वाला चेहरा खूबसूरत न होगा तो मोहम्मद अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरगिज़ दाढ़ी रखते हैं, हरगिज़ दाढ़ी रखते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चेहरा इतना प्यारा था कि कुरान करीम के अंदर जगह जगह उनके चेहरे की कस्में खाई गई, जगह जगह उनके चेहरे की असली खाइए। कायनात की सबसे खूबसूरत तरीन शख्सियत, हम मानते हैं कि हमें यूसुफ अलैहिस्सलाम बहुत खूबसूरत थे, कि दुनिया की आधी खूबसूरती अल्लाह तबारक व तआला पूरे कायनात में बांटी थी और आधी खूबसूरती हमें यूसुफ अलैहिस्सलाम को दी थी, लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम से भी ज्यादा खूबसूरत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। कितनी ज्यादा खूबसूरत? माशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला, हमारा यकीन है कि सहाबा झूठ कभी नहीं बोलते हैं, है कि नहीं? हमारा यकीन है, पहाड़ अपनी जगह से हट सकता है पर कभी सहाबी कोई झूठ नहीं बोल सकता है। सहाबी के अंदर जो आला कसर का सहाबी, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत याफ्ता, उसमें भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात में थे, उसमें भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाडली ज़ौजा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह अन्हा झूठ बोल सकती है? हरगिज़ नहीं। फरमाती है कि जब अंधेरी रात होती और अंधेरी रात में मुझे सुई के अंदर धागे पिरोने की जरूरत पड़ती तो मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर के पास जाके पिरो लेती थी। अल्लाह, कितने खूबसूरत हो, कितने कैसे रोशनी फूटते हो, कैसे रोशनी। और फरमाते कि चौदहवीं रात में चांद होता तो चांद चौदहवीं रात में पूरा अच्छा हो जाता है, फूल हो जाता है। तो एक तरफ मैं चौदहवीं रात के चांद को देखती, एक तरफ मेरे शोहर मेरे रसूल मोहम्मद अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखती और बातें विशाल करने में मजबूर हो जाती कि चांद से ज्यादा खूबसूरत मेरे नबी का चेहरा है, मेरे नबी का चेहरा है। उस चेहरे के वो डाली थी विषय, वो चेहरा बारिश था, बादशाह था। मेरे मोहतरम दोस्तों, हम हकीकत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुहब्बत करें। इमाम मुफ्ती अहमद खानपुरी दावत बरका में गुजरात के बहुत बड़ी मुफ्ती है, अबाउ अल्लाह वाले हैं, कई मतलब उससे दावा उनको बुलाया गया, बहुत ऊंची हस्ती है। मेरे उनकी जबान से मौलाना अहमद साहब पालनपुरी जो मैडम उनका मदर मस्जिद है, उनकी उनकी जबान से उनकी मस्जिद में खुद सुना था। वो फरमाते थे, असर की बात मजलिस में खुद वहां बैठा था, उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बंदे को कब्र में लिटाया जाता है तो उसे तीन किस्म के सवाल होंगे, मन रब्बू का, मा दीनू का, मन नबीयू का, या फिर मा लका कुल हाज़ा रसूल, कि तुम्हारा रब कौन है, तुम्हारा दीन क्या है, और फिर तुम्हारे नबी कौन है। एक सवाल ये तुम्हारे नबी कौन है, और दूसरा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर को सामने किया जाए, ये उनके अल्फाज है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर को सामने किया जाएगा और फिर पूछा जाएगा कि वो कौन है। तो बंदे मोमिन कहेगा कि वो मेरे नबी है। उस वक्त मुफ्ती साहब ने फरमाया था कि हम ये कहें कि हमारे नबी है और हमारे नबी हमारे चेहरे पर देखें कि हमारे मेरे इस उम्मत के चेहरे में मेरी सुन्नत नहीं है, मेरी दाढ़ी नहीं है, तो वो सफर अगर हमारे नबी ने कह दिया कि नहीं मेरा उम्मत ही नहीं है, तो मेरे मोहतरम दोस्त अब बताओ हमारे सिफारिश कौन करेगा? है तो ये आखिरत में सबसे आखिरी सहारा मोहम्मद अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही है, कोई नबी सिफारिश नहीं करेगा। हर नबी नफसी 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 का तराना गा रहा होगा, हर नबी परेशान होगा, हर नबी बस मेरा क्या होगा, हर नबी ये कहेगा मेरा क्या होगा, मेरा क्या होगा, मेरा क्या होगा। सिर्फ एक वाहिद नबी होंगे जो कहेंगे मेरी उम्मत ही का क्या होगा, और वो मोहम्मद अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और मोहम्मद अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक हमसे नजर फेर दी और कह दिया कि नहीं मेरा उम्मत ही नहीं है, मेरा उम्मत ही होता तो उसके चेहरे पर डाली होती, तो फिर हमारा क्या होगा? मेरे मोहतरम दोस्तों,
दुनिया तो आज है कल खत्म होने वाली है। आखिरत की जो जिंदगी हमेशा हमेशा जिंदगी है, हम दुनिया की जिंदगी खातिर अपनी आखिरत की जिंदगी को भेजे बर्बाद न करें। बस दुआ कीजिए अल्लाह तबारक व तआला हमें कहीं से बात और अमल की तौफीक अता फरमाए। दूसरी आज के यौम आशूरा के दिन में बहुत सारे बातें हमने अपनी तरफ से गर्व रखी है या लोग करते हैं, हमें उसके अंदर उलझने की जरूरत नहीं है। क्या खाना है, क्या पकाना है, ये मन गलत रिवायत है, उसका कहीं से कोई सबूत नहीं है। हाँ, वहां कभी उस्मान साहब फरमाते हैं कि ज़ईफ रिवायत है कि जिस बंदे ने यौम आशूरा के दिन अपने घर वालों के ऊपर खाने में वसात कर दी तो अल्लाह तबारक व तआला उसके रोजे में बरकत अता फरमाते हैं, उसके रोजे में बरकत अता फरमाते हैं। तो कैसे करना है कि एक तो हमें यौम आशूरा के दिन रोजा रखना है क्योंकि अल्लाह के रसूल तसल्लम की सुन्नत है, तो रोजा रखना है। प्लस अब ये बरकत वाली जो हदीस है उसमें हम कैसे करेंगे कि उस्ताद के अंदर अपना दस्तरखान वसी कर लें। ये न करें कि बस बरकत के लिए हम सुबह से खिचड़ा पकाना शुरू कर लें और दोपहर में खिचड़े से इफ्तारी कर लें, ये तो न इधर के न उधर के। तो हमें दिन भर रोजा रखना है और इफ्तार के टाइम पे अपने दस्तरखान को वसी करना है। तो इंशाल्लाह दोनों फजीलत हमें हासिल हो जाएगी कि रोजा रखने का सवाब भी मिल जाएगा और दस्तरखान वसी होगा तो इंशाल्लाह खुदा की इजाजत से उम्मीद है कि हमारे घर वालों की रोजी में बरकत हो जाएगी। वहां फिर अलहमदिल्ला।